सर उसको 16 अगस्त को बुखार आया था, तो हमने 17 अगस्त को उसको इलाज करवाने के लिए गए थे प्रवीण सोनी परासिया। उन्होंने बच्चे को 4 दिन की गोली दवाई और सायरप लिखी। बच्चे को गोली दवाई लेके हम घर आ गए, और तो उसको लगातार हमने 2-3 दिन तक पिलाए, सायरप और गोली खिलाए। बच्चे को कोई आराम नहीं हुआ, बुखार चढ़ रहा था, उतर जा रहा था। तो 20 अगस्त को फिर लेके गए उसी के पास कि बच्चे को आराम नहीं हो रहा है। तो उन्होंने वही कोल्ड ड्रिप, प्रवीण सोनी के पास। हाँ प्रवीण सोनी के पास। तो उन्होंने वही कोल्ड ड्रिप, सायरप और टैबलेट लिखा, तो वो लेके हम घर आ गए। बच्चे को 21 अगस्त और 22 अगस्त 2 दिन तक वो सायरप और गोली खिलाए। 22 अगस्त की 12 बजे नाइट से बच्चे को उल्टी करने लगा वो। हमने घबराहट में फिर 23 अगस्त को बच्चे को छिंदवाड़ा लेके गए जीएम श्रीवास्तव के पास। उन्होंने बच्चे की गंभीर हालत को देखा, बच्चा ज़्यादा उल्टी कर रहा है, बोले इसको भर्ती करना पड़ेगा। तो उन्होंने वही विवांता हॉस्पिटल में बच्चे को भर्ती कर लिया, और रात भर वहीं पे बच्चे का इलाज चला। बॉटल लगी, इंजेक्शन लगी। 24 अगस्त को बच्चे की सुबह से यूरिन आना बंद हो गई। तो क्या डॉक्टर, बताया डॉक्टर ने आपको, क्यों यूरिन नहीं कर रहा या क्या परेशानी हो रही है, डॉक्टर ने आपको बताया था? हाँ बताया ना सर, ब्लड टेस्ट किए बच्चों की, और यूरिन टेस्ट करना चाह रहे थे वे। बच्चे की यूरिन बंद हो गई थी, तो यूरिन ही नहीं आई। डॉक्टर ने बोला इसकी किडनी में इन्फेक्शन हो सकता, बोले आप जितना जल्दी हो सके इसको नागपुर लेके जाओ बोले। तो उन्होंने नागपुर रेफ़र कर दिए। हमने तुरंत वहीं गाड़ी की और नागपुर के हॉस्पिटल में 24 अगस्त को लेके गए कलर्स हॉस्पिटल। वहाँ पे फिर बच्चे को भर्ती करे। वहाँ सर डॉक्टरों ने देखा, बच्चे की सोनोग्राफी की, ब्लड टेस्ट किए, किडनी स्पेशल डॉक्टर आए। उन्होंने देखा कि उन्होंने बोले कि बच्चे की दोनों किडनी डैमेज हो चुकी है, कुछ भी काम नहीं कर रही है, तो इसको डायलिसिस करना पड़ेगा बोले। डायलिसिस किया? हाँ, बच्चे की रोज डायलिसिस हो रही, 7 डायलिसिस हुई सर 7 दिनों तक बच्चे की। फर्स्ट दिन 1 घंटे की हुई, सेकंड दिन 1.5 घंटे की, थर्ड दिन 2 घंटे की। ऐसे ऐसे करके 3 घंटे तक उसकी डायलिसिस हो रही थी सर। मैं समझ पा रहा हूँ कि जहाँ पे मैं अभी मौजूद हूँ, डुडी ये इलाका रखता है, यहाँ से परासिया लगभग 21-22 किलोमीटर दूर है। इतनी दूर डॉक्टर को, यानी इस बीच में कोई डॉक्टर आसपास है, यहाँ का कोई डॉक्टर नहीं है आपके पास? नहीं सर, कोई डॉक्टर नहीं है बच्चों के यहाँ। इतनी 18-20 किलोमीटर की रेंज में एक भी शिशु रोग विशेषज्ञ नहीं है।